हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय न्यू वीडियो। आज का वीडियो कुछ खास होने वाला है क्योंकि इसमें तीन चीज़ें हैं। एक तो हम जो ओल्ड गाड़ी हो गई है उसके लिए नया नंबर प्लेट जो इशू हुआ है वो कैसे लगाना है और कहां से अप्लाई करना है उसके बारे में जानेंगे। और एक मेरी बुलेट को आज सर्विस के लिए देना है जो ये है। और एक नई गाड़ी परचेज़ करनी है KTM की, वहाँ पर भी जाके हम इंक्वायरी करेंगे कि क्या प्राइस है और ओल्ड गाड़ी जो है वो कितने में जा रही है, कितने में वो लोग ले रहे हैं और कितना डाउन पेमेंट वगैरह करना है, वो सब हम जानेंगे इस वीडियो में। ये मेरा दोस्त विपुल है जिसकी गाड़ी है FZ जो ओल्ड हो चुकी है। इसके लिए क्या नया रूल है नंबर प्लेट को लेके और इसने कहाँ से ऑनलाइन फॉर्म वगैरह भरा है और कैसे क्या करना है, वो सब डिटेल्स में हम बताएंगे। आप बने रहिए इस वीडियो के साथ में। आगे का प्रोसीजर हम देखते हैं कि क्या होने वाला है। ऊपर अभी ऐसे लगाएगा फिर विदाउट ये लगाया ना, हाँ। तो ब्रैकेट फिट डायरेक्ट फिट है। अच्छा, बस सिल लो पर ये लगाया तो परवट सिल लो से ये प्रॉपर क्या इन्फॉर्मेशन है मेरे को इस व्यूवर्स के लिए जानना है। तुम लोग को बताएगा प्रॉपर इन्फॉर्मेशन क्या है, मतलब किस बाइक के लिए ये कंपलसरी किया है गवर्नमेंट ने। 2019 के पहले का जो गाड़ी है ना, उसके लिए अभी IND प्लेट कंपलसरी। पहले जो अपन लोकल में IND लगाते थे वो विदाउट बारकोड आता था। अच्छा, तो ये आप प्लेट देख रहे हो, ये मैं बता रहा हूँ, इसमें देखो ये प्लेट में ये जो कोड है ना बारकोड, ये नंबर अपन नॉर्मल लोकल में लेंगे तो सिर्फ ये और IND लिख के आएगा, ये नंबर नहीं आएगा। ओके, उसके लिए ये अभी ये गाड़ियों को कंपलसरी किया है। इसके लिए ये तुम ऑनलाइन बुक करो। अब हम लोग बताते हैं आगे वीडियो में कि ये कौन सा लिंक पे बुक करना है। फिर तुम लोग को डेट भी बताना पड़ेगा। डेट फटक से मिलता नहीं है, एटलीस्ट 10 से 12 दिन बाद में डेट मिलता है। और ये तो अपने ऊपर है, ये लेना है नहीं लेना है। हाँ, ये तो अलग से परचेज़ किया है ना, ये 150 का आएगा। ये अलग से परचेज़ करते हो तो ये 150 का है। तो अच्छा है फिलहाल ये भी नंबर प्लेट लगाने के लिए, मतलब सेफ भी है और ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसमें फिट हो जाता है। मेरा गाड़ी पासिंग 03 है, तो ऐसा मत सोचना कि मुझे वडाला RTO जाना है। ये अच्छा, ये कहीं पर भी हमारे लोकेशन पे भी बुक कर सकते हैं। तो ये रहा अभी जो नया रूल आया है गवर्नमेंट की तरफ से कि आपको जो नंबर प्लेट है ओल्ड गाड़ी का वो सीधा न्यू नंबर प्लेट लगाना है जो IND स्कैनर के साथ में आता है। तो अभी ये मेरे दोस्त की गाड़ी है FZ, ये ओल्ड हो चुकी है। तो इसमें ये सिस्टम करके लिए ऑनलाइन फॉर्म वगैरह भरा है, फिर आपको एक डेट मिलती है, उस डेट को आके आप नंबर प्लेट लगा सकते हो। इसको वाला सिस्टम लगाइए, पूरा सील हो जाएगा, मतलब निकालना होगा, काट के निकालना पड़ेगा। ये साइड से रोल हो रहा है।
ये हो गई विपुल की गाड़ी का नंबर प्लेट लग गया। अब ये गाड़ी रेडी है रोड पे चलने के लिए। ये नंबर प्लेट वगैरह लगाने के बाद में एक फ़ोटो निकालना होता है और फ़ोटो ऑनलाइन साइट पे डालना पड़ता है। क्या? हाँ वही ना फुल जैसा मला ते ऑनलाईन जसं बुक करतो त्याच्यावर अपडेट करायचं. स्कूटीवाले तर गेले बरोबर. हाँ कोणी फोटो वगैरह नाही काढला. काय काढला विषय अरे ते स्कूटीवाले तर डायरेक्ट गेले. इस तरह से फ़ोटो निकाल के ये ऑनलाइन अपडेट करते हैं ताकि आपको फ़ाइन वगैरह ना लगे रोड पे. फ्रंट और रियर. फ्रंट और रियर दोनों. फेकली तिकडे. थांबा थांबा नका. हो गया. चलो अभी पुल का काम हो गया. पुल का नंबर प्लेट जो लगाना था वो लगा लिया है उसने. और अब हम चलते हैं हमारी बाइक को सर्विसिंग के लिए देने को, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया मैंने इसकी सर्विस नहीं की है. मतलब मैं गया था महाबलेश्वर की राइड पे इस बाइक को लेके. मतलब लद्दाख से आया, लद्दाख से आने के बाद में सर्विसिंग को दिया था. उसके बाद में मैं महाबलेश्वर गया था राइड पे. महाबलेश्वर से आने के बाद में अभी तक मैंने इस बाइक की सर्विसिंग नहीं कराई है. तो अभी इसको देते हैं सर्विसिंग में, देखते हैं क्या कितना खर्चा आता है. सर्विसिंग वैसे तो मेरी पेड है, मैंने वो ईयरली जो पैकेज होता है वो लेके रखा है. फिर भी और कुछ अंदर चीज़ें डिसमिस हुई रहेगी, तो देखते हैं क्या चेंजेस वगैरह होता है और कितना खर्च आता है. मैं आपको इस वीडियो में बता दूँगा.
अभी हमने यहाँ पे गाड़ी दे दी है सर्विसिंग के लिए। उसको बैक साइड का एक नट है जिसमें हमने अपने वाइसर लगाया था, वो चेंज करने के लिए बोला है और सर्विस करने के लिए बोला है। सर्विस तो पेड है, बाकी फिर भी और क्या चेंजेस आते हैं उसके अंदर मैंने उसको कॉल करने के लिए बोला है कि कॉल करना अगर कुछ ज़्यादा ज़रूरत रही तो देखते हैं कि इस सर्विस का खर्चा कितना आता है। फिलहाल ज़्यादा तो नहीं आना चाहिए क्योंकि सर्विस ऑलरेडी पेड है। तो मैं अभी निकल रहे हैं, अब हम जाते हैं KTM के शोरूम में, वहाँ पे इंक्वायरी करते हैं कि ओल्ड KTM लेके न्यू KTM कितने तक आएगी और ओल्ड KTM कितने में जाएगी। क्या शायद अभी ऑब्वियसली लोकल लोग ये 500 में लेते हैं ना सर, ये 500 रुपये हाँ। का। तो अभी इसके पीछे भी वो लोग का कुछ तो छूटा रहेगा गवर्नमेंट का। बराबर। तो हर एक के गाड़ी के पीछे वो लोग ने 530 और ये 150, तो कुछ तो वो लोग का फ़ायदा हुआ रहता। अब ये तो बाहर लोकल में कर ही नहीं सकते ना, हाँ, वो लोग के वर्कर से ही बराबर। सब यही करना है, फिर फ़ायदा ही हो गया वो टाइम। ठोक दिया भाई ने। वो कहाँ आ रहा, वो कहाँ आ रहा, वो कहाँ आ रहा। चल यही तो चाहिए रहता है गाँव के लिए। अभी धूल पीछे देखो, बाप, खतरनाक धूल है। क्यों नहीं गला बैठेगा वहाँ क्या कर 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 हो रहा है। गिर गया इधर में कोई तो। इनका भी कुछ मचमच चल रहा है। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। यहाँ पे ये आ गए हम अभी KTM के शोरूम। हाँ, कौन सी आई है? कौन सी आई बोल रहा है? नया नया लॉन्च हुआ है। ये है KTM का सर्विस सेंटर, जहाँ पे KTM को सर्विस के लिए देते हैं। किधर गई? कहाँ है ये? अच्छा उधर एक्सप्रेस का लुक निकाला, बड़ा लुक निकाला है। 390 हाँ ना, हाँ मॉडल ना, रेड है, हाँ हाँ। मस्त है। कौन थी? एक्स पल्स नहीं ना, एक्स एक्स 390 एक्स। ये अभी न्यू मॉडल लॉन्च हुआ है और हमारे आते ही ये बाइक अभी आई है 390 एक्स। आगे से जो लुक है इसका पूरा वो एक्स पल्स जैसा है।
बॅटरी सगळं टेम्परेचर दाखवता. सगळं सगळं दाखवतं. पूरा डिजिटल पूरा सब कूलर टेम्परेचर. Fuel ये तो आपको fuel 390 में भी temperature, दिख रहा है. फुल पड़ेगा. हाँ, ये ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है, कनेक्टिविटी लाइट. यूनी स्पीड शिफ्टर है, एक्स्ट्रा फंक्शन में आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन है, अच्छा. ऑडियो क्विक शिफ्टर. क्या क्या बोला तूने? नहीं पहले क्या बोला? चल चल चलो जा. ये 250 है. 250 200 है. 200. ये 200 है. KTM 200. ये लुक 250. हाँ बोल. तो अभी मैंने यहाँ पे इंक्वायरी की है, तो उनका कहना है कि जो आपका चूना गाड़ी है वो कंपनी नहीं लेगी, लेकिन हम डीलर से बात करा के देंगे. आप हमारा फ़ोटो वगैरह जो भी है गाड़ी का वो सेंड करो, तो कितना प्राइस वो डीलर देगा उस पर डिपेंड करता है. तो डायरेक्ट कंपनी नहीं लेती है. आपकी ओल्ड गाड़ी है अगर आपके पास में KTM की, तो डायरेक्ट कंपनी नहीं लेगी, लेकिन जो ये है शोरूम वाले हैं वो डीलर से आपका कांटेक्ट करा के देंगे और वो गाड़ी डीलर ले सकता है. तो बाकी जो एक नई गाड़ी भी आई है एडवेंचर में एक्स, वो भी देखा आप लोगों ने. अभी हम कंफ्यूज है कि गाड़ी बुक करें तो बोलते, लेकिन मुझे ज़्यादा पसंद आई है 250. तो देखते हैं, सोचते हैं कि कौन सी गाड़ी बुक करना है. क्या बन रहा है यहाँ पे? स्नो वर्ल्ड. अच्छा, स्नो वर्ल्ड. देखो ये है शिलपाटा रोड, कल्याण शिलपाटा रोड, और यहाँ पे बन रहा है स्नो वर्ल्ड. अभी इसका काम चालू है, तो कुछ दिनों में ओपन हो जाएगा. जिस तरह से आपने देखा होगा हम लोग गए थे घूमने के लिए. ये पूरा स्नो वर्ल्ड यहाँ पे तैयार हो रहा है. वेलकम टू कश्मीर. और यहाँ पे है गेट, मेन गेट है वेलकम टू कश्मीर. मतलब कश्मीर का भी कुछ लोग यहाँ पे रेडी करने वाले हैं. और ये पूरा स्नो वर्ल्ड जैसा अंदर कुछ तैयार कर रहे हैं. अभी भी काम चल रहा है. देखते हैं अभी कितने दिनों में स्टार्ट हो जाएगा. ये ग्राउंड है. फ्राइडे को गाड़ी दिया था, अभी आज है शनिवार. अभी हम गाड़ी लेने के लिए आए हैं. फ़ोन आया था कि सर्विस हो चुकी है गाड़ी की. ले, तो अभी लेने के लिए आए हैं गाड़ी. देखते हैं उसका बिल वगैरह कितना बना है और सर्विस कैसी हुई है गाड़ी की. वो इसमें अभी जो ये वाइसर लगा हुआ है, ये वाला, ये ब्लैक कलर का, ये मैंने बोला था कि चेंज करना है, लेकिन उन लोगों ने चेंज किया है नहीं, मतलब खोला ही नहीं है. और क्या किया है क्या नहीं पता नहीं. वहाँ पे पूरा घस गया था ना, वो ये पीछे आ गया था. टोटल बिल आया है 1080 का. इसमें मेंशन किया है कि फॉर्मल व्हील कैम कवर, ब्रश,